अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही अहम होने वाली है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बहुत सारी अहम मालूमात देने जा रहे हैं, जिसमें हम आपको बताएंगे कि सीलिंग फ़ैन की स्पीड क्यों कम हो जाती है, सीलिंग फ़ैन की स्पीड कम हो जाए तो उसको कैसे बढ़ाएं, सीलिंग फ़ैन के लिए सबसे बेहतरीन कैपेसिटर कौन सा है और किस कंपनी का है, सीलिंग फ़ैन के अंदर बड़े और छोटे नंबर का कैपेसिटर लगाने का क्या फ़ायदा और नुकसान होता है। यह सब जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। ऐसे ही मालूमात जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। शुक्रिया। चलते हैं वीडियो की तरफ।